अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद कासिम तैमूरी होम्योपैथी क्लिनिक हरीपुर पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूं। जैसे कि आप सब जानते हैं, कोविड की नई किस्म ओमिक्रॉन जो है वो इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा फैल चुकी है। इसमें आप देख रहे होंगे अपने इर्द गिर्द, अपनी फैमिली में, अपने घर में कि आपके बच्चे बीमार हैं, खांसी है, नज़ला है, ज़ुकाम है, बुखार है। हर दूसरा तीसरा बंदा खांसी, नज़ला, ज़ुकाम का जो है वो शिकार है। तो ये एक वायरल डिज़ीज़ है। और जो आने वाले एक दो मंथ हैं आपका फरवरी और मार्च जो है, इसमें पोलन एलर्जी भी अपनी पीक पे होती है, क्योंकि फूल खिलते हैं, इसमें पोलन होता है। तो पोलन से भी केसेस जो हैं फ्लू के, इन्फ्लुएंजा के केसेस जो होते हैं वो बढ़ते हैं, क्योंकि इसमें बहुत से लोगों को जो है पोलन एलर्जी होती है। तो पोलन एलर्जी के केसेस भी आगे आ सकते हैं। तो हमें अभी से, चाहे आप कोविड हो चाहे पोलन एलर्जी हो, इसके लिए आपके लिए लाजमी है कि आप हर वक्त जो है मास्क पहन करके जब भी घर से बाहर निकलें, आप लोगों से मेल मिलाप करें तो आप मास्क का इस्तेमाल करें। उसके बाद अपनी इम्यूनिटी को, अपनी इम्यून सिस्टम को, अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त को मजबूत करने के लिए आपके जो इस वक्त सीजनल जितने फ्रूट्स हैं, इस सीज़न के आपके जितने फ्रूट्स हैं वो आप खाएं। इस वक्त आपका सीजनल फ्रूट कौन सा है जी? आपका सीजनल फ्रूट है आपका माल्टा है, कीनू है, चकोतरा है, ठीक है। इस वक्त जो और अभी जो और दीगर जो आपके सीजनल आपके अपने इलाके के जो फ्रूट्स हैं वो आप लाजमी खाएं, और अपने आप को जो है, अपनी हेल्थ को जो है आप मजबूत रखें, अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त को आप मजबूत रखें। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। हम 1 साल से 1.5 साल से जब से ये कोविड आया है, यही चीज़ें हम लोगों को बता रहे हैं कि अपना लाइफस्टाइल जो है उसको इम्प्रूव करें। बहुत ज़रा जो रश वाली जगहों पे आप मत जाएं, अगर जाना भी है तो आप मास्क का इस्तेमाल करें। तो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के को आप जो है घर में, वैसे ही आपके घर में पैनाडॉल लाजमी होनी चाहिए, पैनाडॉल सिरप, बच्चों का सिरप जो है। उसके अलावा होम्योपैथिक मेडिसिन जो है इसमें इस वक्त जो बहुत अच्छी काम कर रही है, आर्सेनिक अच्छा काम कर रही है, एंटीमोनियम टार्ट मेडिसिन अच्छा काम कर रही है, ड्रोस्ट्रा मेडिसिन जो है वो अच्छा काम कर रही है, बेलाडोना जो है वो बहुत अच्छा काम कर रही है। इसके साथ साथ कॉस्टिकम है और दीगर मेडिसिन जो हैं जिनका हम एज़ पर द पेशेंट सिम्टम और स्टेट उसको हम इस्तेमाल करवाते हैं। तो होम्योपैथिक मेडिसिन जब भी आप इस्तेमाल करें, आप अपनी इलामात के ऊपर, अपनी कैफियत के ऊपर उसको प्रेस्क्राइब करें, ना कि आप जनरल मेडिसिन आप इस्तेमाल करें। ठीक है जी। इंशाल्लाह फिर आपसे बात होगी। अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह पाक आप सबको, हम सबको सेहतमंद और तवाना रखे। अल्लाह पाक हम सबको हर किस्म की नजरबद से, हर किस्म की शर से, हर किस्म की आफत मुसीबत से महफूज रखे। थैंक यू जी। अल्लाह हाफिज़।